हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल एकेओल टेक में। ये हाइबा BS3 है, इसमें स्टार्टिंग प्रॉब्लम है। चलिए इसका देखते हैं स्टार्टिंग प्रॉब्लम में क्या क्या चेक किया जाता है। मीटर पे आ गए, न्यूट्रल हो गया, सेलअप मारा है, ठीक है। हाँ न्यूट्रल है, देखिए राउंड ले रहा है, स्टार्ट नहीं हो रहा। अब इसका फ्यूज बॉक्स में देखते हैं, इसका रोटरी पंप वाला जो फ्यूज था वो उड़ा हुआ है क्या। ये सबसे लास्ट में आपको इधर मिलेगा, एक सेकंड पहले, 1 2 3 4 5 लाइन है, 1 2 3 रोटरी फ्यूल लिखा हुआ है ना 5 नंबर लाइन में, तो 1 2 3 4 5 1 2 3 तीसरा नंबर का ये फ्यूज है। इसको देखते हैं, ये उड़ा नहीं है, फिर भी तार इसमें बांध करके लगाया हुआ है ड्राइवर साहब। अब इसका करंट चेक करते हैं। करंट चेक करेंगे टेस्ट लैंप से। टेस्ट लैंप से चेक करने के लिए सबसे पहले इसको एक अर्थिंग में लगा देते हैं। तो अर्थिंग में लगा दिए और फ्यूज बॉक्स में टच करेंगे, बत्ती जलेगा, जल रहा, ये भी ठीक है। अब चेक करते हैं इसका जो पंप में लगता है वो स्विच ख़राब है कि वहाँ पे करंट नहीं जा रहा है। चलते हैं नीचे, फिर दिखाते हैं आपको। नीचे आ गए हम, इधर जाली भी खोले हुए हैं। सबसे पहले अब चेक करेंगे वहाँ पंप के पास। चलिए जल्दी, पानी भी आ रहा है, चेक कीजिए फटाक से। अब पंप के पास चेक करना, वहाँ फ्यूज ठीक है, समझे। अब पंप में इसका यही चेक कीजिए कि इसका वो स्विच खराब है कि यहाँ पे करंट नहीं आ रहा है। मारा हुआ है ना, चेक कीजिए। तो अगर यहाँ करंट आता है उसके बाद वो जो भी स्टार्ट नहीं होता है, तो भाई इसमें करंट नहीं आ रहा है, यहाँ पे नहीं आ रहा करंट। इसका मतलब इस यहाँ तक के करंट नहीं पहुँच रहा है, इसीलिए वो सनलाइट नहीं काम कर रहा है पंप वाला। ऊपर एक ऊपर रहता है, एक नीचे रहता है। नीचे रिटर्निंग वाला रहता है और ऊपर रहता है। इसको रखिए ना, ये देखिए वो जो दिख रहा है आपको, कपलर ठीक है, देखिए तो खोल के। हाँ कपलर तो फ्रेश है, देख लीजिए। कपलर में एक मरतबा हो सके कहीं कपलर के पास से भी प्रॉब्लम हो सकता है। इसमें 2 वायर रहता है, एक सफ़ेद रहता है और एक ये अपना रेड रहता है। तो सफ़ेद वाला जो रहता है नीचे रिटर्निंग में रहता है, और जो रेड वाला वो पंप में लगता है। नहीं आ रहा है करंट जी। अभी इसका करंट कहाँ से आता है, इसका कपलर एक कहाँ ऊपर से कहाँ करंट आ रहा है दिखाते हैं। चलिए बाहर निकलिए और लगा दीजिए यहाँ पे, अभी खुले रहने दीजिए। देख लीजिए दोनों तार में किसी में आ रहा है क्या, नहीं आ रहा है। नहीं आ रहा है। चलिए बाहर निकलिए, इसको लगा देते हैं। नहीं ये ओपन है। हाँ लगा दीजिए, यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं है। तो इसको लगा लेते हैं गाइस, उसके बाद आगे देखते हैं हम। चलिए अब रेडिएटर के पास, यहाँ पे जो उधर से आता है ना फ्यूज बॉक्स के तरफ से, वो पीला कलर का तार रहता है। तो इधर मेरा लाइट उठ का है, थोड़ा पुराना गाड़ी मेंस में जानते हैं अब किस कंडीशन में रहता है। और ये है मेन फ्यूज। अगर ये मेन फ्यूज उड़ जाएगा तो कहीं सप्लाई नहीं जाएगा। और इसमें से यहाँ 2 कपलर रहता है, और एक ये है तार का, इसमें एक ग्राउंड है और एक यहाँ स्टार्टिंग का है और एक और ग्राउंड है, ठीक है। मैन है, 2 ठो मैन है इसमें, एक मैन है ग्राउंडिंग है, एक मैन है, एक स्टार्टिंग का है। तो इसमें आपको देखिए यहाँ पे तार लग रहा है कटा हुआ है जी। हाँ यही है, ऊपर यहाँ उठाइए तो कवर उठाइए। जो पीला वाला तार है ना, ये पीला वाला तार है। ये पीला वाला जो तार है वो है स्टार्टिंग का, ये है अल्टरनेटर बत्ती का, RPM का और ऑयल वाला बत्ती का। तो और इधर जो पंप के साइड गया है वो है ऑरेंज पे हरा लकीर। इसको जोड़ करके देखते हैं, जोड़िए। तार छोटा पड़ गया, ये क्लिप से निकाल दीजिएगा वहाँ से। चलिए क्लिप से भी निकाल दीजिए। ये जो पीला कलर का तार है उधर फ्यूज बॉक्स की तरफ से आ रहा है, और ये जा रहा है अपना उधर पंप तरफ। तो ये तार सबसे पहले हम जोड़ लेंगे, फिर वहाँ पे चेक करेंगे कि वहाँ पे करंट मेरा आया कि नहीं, और यहाँ भी करंट चेक कर लेंगे कि ऊपर से दिक्कत है कि नीचे से, क्योंकि फ्यूज सही बताता है, फिर भी कभी कभी क्या होता है इधर से कहीं से कट जाता है।
यहाँ चेक करना है सबसे पहले। चाबी ऑन है? नहीं, पंप के तरफ का है ना, चाबी ऑन है। इसमें चेक कीजिए, क्लिप निकालिए, निकाल दीजिए क्लिप। पीला वाला ये है वो ना? पीला वाला निकालिए। पीला वाला जो है ये पंप का है, वही है जी, निकालिए ना, वही है। और ये है ऑयल वाला बत्ती का, ये है आरपीएम का, ये है डायनमो बत्ती का। पीला निकालिए। चलिए चेक कीजिए तो इस पर करंट आ रहा है कि नहीं। चाबी ऑन है, हो देखिए तो। हाँ, चाबी ऑन है, करंट भी यहाँ तक का आ रहा है। चलिए ठीक। उधर से मतलब फ्यूज बॉक्स से वहाँ सही है, ठीक है। वो अथी वाला फ्यूजवा वो अथी हो गया, क्या टू कर रहा था। काम करेगा, कपलर खुला है ना अभी। टू भी चाहिए। कपलर खुला है ना, वो ऑयल वाला बत्ती नहीं दिखा रहा है, इसके वजह से सड़ गया यहाँ पे पिन। इसमें और भी तार टूटा हुआ हो। और प्लस डायनमो वाला भी तार टूटा है, यहाँ दिखा नहीं रहा होगा। नहीं दिखा रहा था ना हो ड्राइवर साहब, डायनमो वाला बत्ती नहीं दिखा रहा था। चलिए जल्दी कीजिए थोड़ा, बारिश भी चालू हो गया जी। जोड़ लेते हैं, फिर पंप के पास आपको दिखाते हैं। ज़्यादा समस्या नहीं है, अगर वायर नहीं मिलता तो एक तार अलग से खींच लीजिए। सड़ जाता है बहुत दिन हो जाने के बाद, कपलर का प्रॉब्लम है, यही पानी उनी इसमें कंटिन्यू रह जाता है ना, इसके वजह से। देखते हैं अल्टरनेटर का बत्ती उस समय नहीं बता रहा था, आप चेक कर लेते हैं। हाँ दिखा दिया, ठीक। चलिए मारिए टेप फटाफट। दिखा तो थोड़ा करंट वो चेक कर। करंट चेक कीजिए ना, उस समय वीडियो बंद था मेरा, समझे। दोबारा चेक कीजिए। ऐसा था क्या? देखिए करंट आ रहा है कि नहीं। चाबी ऑन कर, चाबी ऑन कर। करंट नहीं आ रहा था, चाबी ऑफ कर, चालू कर। हाँ, टक ठीक टक है। भी मार रहा है। चलिए ठीक है, स्टार्ट कीजिए तो।